नमस्ते, देवस्मिता किचन में आपका स्वागत है। आज हम एक नया सब्जी बनाएंगे, वो है लोटस रूट मसाला। रूट का मसाला बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट की जरूरत होता है। पहले रूट मैं लोटस का रूट 100 ग्राम लिया हूँ। ये 5-6 दिन रह गया है, इसलिए बाहर थोड़ा सा काला पड़ गया है, नहीं तो ये बिल्कुल व्हाइट रहता है। 1 छोटी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, 1/4 छोटी चम्मच मिर्ची पाउडर, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 छोटी चम्मच जीरा पाउडर, 2 टेबल स्पून ऑयल, 2 मीडियम साइज का प्याज बारीक कटी हुई, 1/4 छोटी चम्मच गरम मसाला, कसूरी मेथी 1/4 छोटी चम्मच से भी कम, टमाटर 2 मीडियम साइज, मैं उसको ब्लेंड कर लिया हूँ, 1/4 छोटी चम्मच साबुत जीरा, 1 चुटकी भर हींग, नमक स्वाद अनुसार। ग्रेवी में डालने के लिए दूध 100 ml। आइए बनाना शुरू करते हैं। पहले हम लोटस रूट का छिलका निकालेंगे। देखिए इस तरह से इसका छिलका निकाल देंगे। बिल्कुल हल्का हल्का छिलका निकालेंगे। इसका मैं छिलका निकाल दिया हूँ। अभी हम इसको साइज करके काटेंगे। इस तरह से साइड से थोड़ी सी काट के इसको फेंक देंगे। फिर इसको इस तरह से काटेंगे। देखिए चाकू को इस तरह से बिल्कुल पतली पतली, देखिए कितना पतली, देखिए 1/2 सेंटीमीटर से भी कम। इसे हम छोटा छोटा पीस करके काट लिया है। देखिए ये 1/2 सेंटीमीटर से भी कम होगा इसका चौड़ाई। देखिए अभी हम इसको प्रेशर कुकर में डाल के 2-3 सीटी आने तक उबाल। प्रेशर कुकर में सारे लोटस रूट को डाल देंगे। पानी 400 ml पानी दिया है। प्रेशर कुकर के ढक्कन 2-3 सीटी आने तक वेट करेंगे। जब तक हमारा लोटस रूट बॉईल हो रहा है, हम दूसरी साइड में इसके लिए ग्रेवी। पैन हमारा गर्म हो गया है। अभी हम इसमें ऑयल डालते हैं। ऑयल को थोड़ी सी गर्म होने देते हैं। 3 सीटी हो गया है। अभी हम गैस को ऑफ कर देंगे। ऑयल गर्म हो गया है। अभी हम जीरा डाल देंगे, चुटकी भर हींग डाल देंगे, कसूरी मेथी डाल देते हैं, चॉप किया हुआ प्याज। जब तक प्याज का कलर ब्राउन कलर नहीं हो जाता, हम तब तक इसको चलाएंगे। देखिए प्याज बिल्कुल ब्राउन कलर हो गया है। अभी हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट अभी ऑयल में अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें टमाटर का पेस्ट को डाल देंगे। इसको अच्छे से चलाएंगे। धनिया पाउडर डालेंगे, जीरा पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। सारे मसाला को एक साथ मिला के अच्छी तरह से चलाएंगे। जब तक मसाला ऑयल को नहीं छोड़ देता, हम तब तक इसको इस तरह चलाते रहेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। मैं 1/4 छोटी चम्मच नमक डाली हूँ। देखिए ऑयल से मसाला अलग हो गया है। अभी हम इसमें पानी दे देंगे, थोड़ी सी पानी देंगे।
100 ml पानी में इसमें यूज किया हूँ। मीडियम आंच में इसे 10 मिनट तक इसे बैठने देंगे और कवर को बंद कर देंगे। 10 मिनट हो गया है। अभी हम देखते हैं। देखिए मसाला अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया है। अभी हम इसमें ये बॉईल किया हुआ लोटस के रूट को प्रेशर कुकर से निकाल के इस तरह से डाल देंगे इसके ऊपर। लोटस को रूट को इस तरह से मसाला के साथ थोड़ी सी फ्राई करेंगे। गैस मीडियम रहेगा। बीच बीच में इसको कवर को निकाल के थोड़ी थोड़ी ऐसे चलाते रहेंगे, नहीं तो मसाला जैसे जल जाएगा। इस तरह करीब 10 मिनट तक हम ऐसे करते रहेंगे। अगर हम हर 1-2 मिनट में मसाला को नहीं चलाएंगे तो मसाला नीचे से जल जाएगा। और आपको लगता है अगर मसाला नीचे से पैन में लग रहा है तो गैस को धीमी कर दीजिए। लेकिन हमको 10 मिनट तक लोटस रूट को मसाला के साथ इस तरह फ्राई करना है। इस तरह फ्राई करेंगे तो लोटस रूट का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। अभी 2 मिनट हो गया है, फिर हम चेक कर लेते हैं। फिर हम कवर कर लेते हैं। 2 मिनट हो गया है, फिर इसको एक बार चेक कर लेते हैं। 10 मिनट हो गया है। अभी हम और एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए इतना अच्छा सा कलर आ गया है इसका। अभी हम इसमें 100 ml दूध डाल देंगे। 100 ml दूध डाल दिया। गैस को हाई पर रखते हैं और इसको इस तरह से चलाते रहेंगे, नहीं तो हमारा दूध फट सकता है। देखिए दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अभी हम इसमें गरम मसाला डाल देते हैं। ये हमारा लोटस रूट मसाला अभी तैयार है। अभी हम गैस को ऑफ कर देते हैं। दूध डालने के बाद हम सिर्फ 2 मिनट बिठाया है। अगर आपको पतला ग्रेवी पसंद है तो आप थोड़ी सी पानी देके और थोड़ी देर बिठा सकते हैं। हमारा लोटस रूट मसाला अभी तैयार है। सर्व करने के लिए दूसरी प्लेट में निकाल देते हैं। हरी गार्निश कर देंगे। हमारा लोटस रूट मसाला रेडी है। आप इसे चावल के साथ, नान के साथ, नहीं तो रोटी के साथ परोसिए। ये चावल के साथ, रोटी के साथ और नान के साथ बहुत अच्छा लगता है। इसे आप बनाइए, खाइए। आपको कैसा लगा मेरे चैनल पर शेयर जरूर कीजिए। मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का एक बटन आता है उसे क्लिक कीजिए। उसे क्लिक करने के बाद मेरी नेक्स्ट वीडियो आपके पास ऑटोमेटिकली चला जाए। इसे बनाने के लिए मुझे सिर्फ 40 मिनट लगे हैं। प्रिपरेशन टाइम 15 मिनट, कुकिंग टाइम 25 मिनट। आप इसको बनाइए, खाइए। आपको कैसा लगा है मेरे चैनल पर शेयर करिए।